विजय निकल जाओ मेरे स्कूल से। पर सर, अरे सिमरन, ये विजय को स्कूल से क्यों निकाला? तुम्हें पता है मैंने प्रिंसिपल सर को विजय का झूठा नाम बता के उसको स्कूल से निकलवा दिया। होमवर्क कॉपी कहाँ गई? सिमरन तुम्हारा होमवर्क कहाँ है? सर वो मेरी कॉपी नहीं मिल रही है। हाथ आगे करो। मैं तो बच गया। ये तो मेरा होमवर्क है। वो तो मैं होमवर्क लाना भूल गया था, इसलिए मैंने तुम्हारी कॉपी पे अपना नाम लिख दिया था। हाँ? मैंने तो आज होमवर्क ही नहीं किया। होमवर्क नहीं किया? मेरा होमवर्क ले लो। तुम थोड़ा धीरे नहीं बोल सकते क्या? मेरा बहुत सर दुख रहा है। तेरे बोलने से क्या मैं धीरे बोलूंगा? चुप हो जाओ तुम दोनों, उसका सर दुख रहा है। ये लो तुम दवाई लो।